हमारे YouTube चैनल में आप सभी लोग का फिर से नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो देख लीजिए दोस्तों, आज ये हमारे पास जियो का F220 मॉडल फ़ोन आया है, जो कि दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है रिंगर का। तो इसमें हमारा रिंगर बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा। तो आज इस वीडियो में हम जियो F220 मॉडल में स्पीकर का प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें दोस्तों। तो देख लीजिए, ये हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है और इसमें रिंगर बिल्कुल नहीं काम कर रहा है। तो हम आप लोग को साउंड सेटिंग में जाके चेक करा दे रहे हैं दोस्तों। तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें। तो देख लीजिए दोस्तों, ये हमारा फोन ऑन हो चुका है और ये हम सेटिंग पे आ चुके हैं और ये हमारा साउंड का सेटिंग है और ये हमारा वॉल्यूम है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसमें हमारा बिल्कुल स्पीकर वर्क नहीं कर रहा, बिल्कुल ही साउंड नहीं सुनाई दे रहा। आप लोग देख सकते हैं, जो कि लाइव प्रूफ के साथ है दोस्तों। तो चलिए इस फोन को हम ओपन कर ले रहे हैं। ये हमारा जियो का F220 मॉडल है। तो आप लोग देख सकते हैं, सबसे पहले ये हमारा जियो का ये F220 मॉडल है। तो आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इस फोन को ओपन कर ले रहे हैं और इस फोन को हम ओपन कर लिए हैं और इसका ये मदरबोर्ड निकाल ले रहे हैं। तो ये मदरबोर्ड निकाल लिए हैं। सबसे पहले दोस्तों इसका चेक करते हैं कि हमारा रिंगर वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा स्पीकर है। तो दोस्तों सबसे पहले इसका हमें रिंगर चेक करना है। इस तरीके से निकाल लिए हैं और अब हमें मल्टीमीटर से इसका स्पीकर चेक कर लेना है। तो ये हम बर्जर मोड पे मल्टीमीटर को सेट कर ले रहे हैं और इसका रिंगर चेक कर ले रहे हैं दोस्तों। इसका रिंगर हमारा बिल्कुल सही दोस्तों, क्योंकि हमारा मीटर रीडिंग दे रहा। अगर रीडिंग दे रहा है दोस्तों तो स्पीकर हमारा सही है, और रीडिंग ना दे तो स्पीकर हमारा खराब है। तो इस रिंगर को बिल्कुल वैसे लगा दे रहे हैं जैसे पहले लगा हुआ था। तो अब इसका ये दोस्तों आईसी का चद्दर निकाल ले रहे हैं। तो आज इस वीडियो में इस प्रॉब्लम का सलूशन लेकर आए हैं हम। आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें। तो दोस्तों इसमें हमें जम्पर करना है। तो आप लोग को हम डायरेक्टली ही सप्लाई बता रहे हैं कहाँ से कहाँ जम्पर करना है। तो देख लीजिए दोस्तों, ये यहाँ पे हमारे दो रजिस्टेंट है, जस्ट बगल बगल में है। तो दोस्तों हमें यहाँ से जम्पर उठा के यहाँ कर देना है। तो इस कंपोनेंट्स पे हमारा सप्लाई यहाँ से यहाँ हट जाता है। तो आप लोग देख सकते हैं, हमें ये एक जम्पर यहाँ से इस कंपोनेंट्स में कर देना है। तो दोस्तों हमारा सप्लाई आ जाएगा। फिर भी नहीं आता दोस्तों, तो हमें ये रिंगर आईसी है, तो इसे हमें रिमूव करना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले इसमें हम जम्पर कर ले रहे हैं और आप लोग हमारे वीडियो में बने रहे दोस्तों। तो सबसे पहले इसमें हम जम्पर कर ले रहे हैं और आप लोग हमारे वीडियो में बने रहे। तो देख लीजिए दोस्तों, ये यहाँ पे जम्पर लगा लिए हैं और दूसरी तरफ इस कंपोनेंट्स में जम्पर कर देना है। तो इस तरीके से ये जम्पर कर चुके हैं और हम आप लोग को दिखा दे रहे हैं दोस्तों। ये यहाँ से इस कंपोनेंट्स में जम्पर करना है, जो कि हम आप लोग को बिल्कुल क्लियर दिखा दे रहे हैं। और जम्पर करने के बाद ये चद्दर लगा दे रहे हैं दोस्तों। उसके बाद इसका हम रिंगर फिर से चेक करते हैं वर्क कर रहा या नहीं।
तो दोस्तों इस तरीके से कई फ़ोन में हम प्रॉब्लम को पहले भी सॉल्व कर चुके हैं। तो ये जम्पर हम लगा चुके हैं और फ़ोन को ऑन कर ले रहे हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, ये हमारा फ़ोन बराबर ऑन हो रहा और आप लोग देख सकते हैं ये रिंगर हमारा बिल्कुल वर्क कर रहा, जो कि ऑन होने पे साउंड सुनाई दिया दोस्तों। तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। फिर भी हम आप लोग को साउंड पे जाके चेक करा दे रहे हैं। देख लीजिए दोस्तों, इसका हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो चुका है, जो कि हमने आप लोग को दिखाया है। तो चलिए दोस्तों, इस फ़ोन को बांध दे रहे हैं और आप लोग को इस तरीके से हम जियो 220B मॉडल में रिंगर प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाएं। तो हमारा आप लोग को दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि इसी तरह की जानकारी हम आप लोग को देते रहेंगे दोस्तों। एक जम्पर जो हमने आप लोग को बिल्कुल लगा के दिखाया है। तो चलिए दोस्तों, फ़ोन ऑन हो जाए तो हम आप लोग को रिंगर फिर से चेक करा दे रहे हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, सेटिंग पे जाके हम आप लोग को साउंड चेक कराते हैं, जो कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो देख लीजिए दोस्तों, बिल्कुल पहले के जैसे साउंड है। और ये हमारा आप लोग को वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि इसी तरह की जानकारी हम आप लोग को देते रहेंगे दोस्तों।